So we started with the chapter carbon and its compounds, right? Where we started from the very first topic, that the type of bonding that is present in the carbon elements. So the type of bonding or the bond that the carbon compounds they formed is a covalent bond, right? What is a covalent bond? The bond that is formed by the mutual sharing of electrons. So here there is mutual sharing of electrons between both the bonding atoms. जो atoms bond कर रहे हैं वो एक दूसरे के साथ अपना एक एक electron जो है वो mutually क्या करते हैं, share करते हैं. So the bond that arises from the mutual sharing of electrons between the two atoms, that is known as covalent bond. Right, carbon compounds or the carbon element, it don't form ionic bond because C positive and C4 positive and C4 negative, that are very very difficult to form. Okay, so instead of donating or instead of accepting four electrons, it goes for the covalent bond. Now here the covalent bond is further of three types: the single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond. Okay, so there are three types of covalent bonds that are basically present between the carbon-carbon atoms. Okay, that is particularly for the carbon-carbon atoms. अगर दो carbon के बीच में single bond है, एक bond है, यानी कि they have shared one electron and there is one shared pair of electron between them. See, one bond is formed by one bond is formed by two electrons. Okay, so that means they are having one shared pair. Since the pair it consists of two electrons, ek pair mein do electrons aate hain. Okay, so the bond that is formed between the two carbon atoms by one shared pair of electron, that is known as the single covalent bond. Agar yahi ek shared pair jo hai wo do mein change ho jaye between the carbon atoms, so here the two carbon atoms they are joined by the two shared pair of electrons. They are joined by the two shared pair of electrons. Okay, this is the first pair and this is the second pair. This is a double covalent bond. Similarly, we are having the triple covalent bond also, where we will be having the shared pair of electrons as three. ठीक है, तो एक पेयर में दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे तो यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन्स है. That means we are having three pair of electrons, right? So such types of bonds, they are the single covalent bond, double covalent bond and triple covalent bond. Okay, now the next thing is that what are the different elements that go for these bond formation? कौन कौन से elements जो हैं या कौन कौन से मॉलिक्यूल्स जो हैं वो आपके सिंगल बॉन्ड बनाते हैं, डबल और ट्रिपल, अपार्ट फ्रॉम द कार्बन कंपाउंड्स अपार्ट. ठीक है, कार्बन कंपाउंड्स के अलावा और कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो सिंगल, डबल एंड ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं. सो इफ वी गो फॉर द पर्टिकुलर एग्जाम्पल्स ऑफ द कोवलेंट बॉन्डिंग, राइट, for the covalent bonding, so we have discussed that the bonding in case of hydrogen molecule, H2 molecule ke beech mein jo bonding hai, how that is formed. Ek hydrogen aur ye dusra hydrogen atom, these are the two hydrogen atoms. Hydrogen is having one electron. Okay, here we will only be seeing the valence shell electrons. Jo last shell mein electrons hai hum wahi dekhenge. Okay, here hydrogen is having one electron, this hydrogen is having one electron, they mutually share them. Okay, so can I show it like this, ki ye dono electrons jo hai wo is hydrogen ke bhi hain aur ye dono electrons jo hai wo is hydrogen ke bhi hain. So in this way a single covalent bond is formed. So kyunki ek electron ka pair share hua hai yahan pe, so that's why it is involved in a single covalent bond formation. Similarly, we can form the bond between Cl2 molecule. We can form the same bond in the HCl molecule.
ओके लाइक Cl2 की बात करें तो हमारे पास दो क्लोरीन एटम्स हैं, वी आर हैविंग टू क्लोरीन एटम्स. क्लोरीन की जो कॉन्फ़िगरेशन होती है दैट इज 2, 8, 7, 17 एटॉमिक नंबर है क्लोरीन का. राइट, नाउ व्हाट विल हैपन, वी हैव टू टेक द लास्ट शेल इलेक्ट्रॉन, वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स लेंगे हम. तो लेट्स राइट द 7 इलेक्ट्रॉन्स. सो दिस इज द 7 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स ऑफ द क्लोरीन एंड इन द सिमिलर वे दिस क्लोरीन विल ऑल्सो हैव द 7 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स लाइक दिस. ओके, सो व्हेन दे फॉर्म द कोवलेंट बॉन्ड तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे विल बी म्यूचुअली शेयर्ड एंड कॉरेस्पॉन्डिंग यू कैन सी ईच क्लोरीन इज कंप्लीटिंग इट्स ऑक्टेट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. सो इन दिस वे Cl-Cl बॉन्ड इज फॉर्म्ड. ओके, नाउ इफ वी मूव टू द डबल कोवलेंट बॉन्ड, डबल कोवलेंट बॉन्ड में क्या होगा, देयर विल बी द शेयरिंग ऑफ 4 इलेक्ट्रॉन्स. राइट, डबल कोवलेंट बॉन्ड. ओके, और यू कैन से लाइक दिस. सो हेयर द 4 इलेक्ट्रॉन्स विल बी प्रेजेंट. So the very simple example is for the oxygen. Oxygen is having the configuration of 2, 6. Now in order to complete its octet, it need 2 electrons, right? 6 hai, 2 electrons usko chahiye. So it will go for the double bond formation. So let's draw the dot structure of the 2 oxygen atom. So can we represent the structure like this? So ye ek oxygen hai aur wo 2 oxygen hai. See, if they are only sharing, one electron, अगर suppose करते हैं पहले कि अगर वो एक electron share कर रहे हैं, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इस oxygen की जो octet है वो complete नहीं हुआ है, 7 तक गया है, and same for this 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So that means there is need that they should share one more electron. Okay, so that's why they will be sharing one more electron in order to give the complete configuration. Now after sharing these 2 electrons, if we simply calculate or if we simply see the configuration, the valence shell configuration of both the oxygen atoms, then it will be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. Now the oxygen has completed its octet and from the configuration of 2, 6 it achieves the configuration of 2, 8 by sharing its 2 electrons. So after sharing its 2 electrons it has achieved the configuration of 2, 8, that is the completion of the octet rule. Okay, so the double bond it will be formed between the oxygen atom. In the same way, if we take the example of nitrogen, so this is the 1 nitrogen, this is the 2nd nitrogen, the configuration of both is 2, 5. Now you can clearly see from their configuration ki unko 3 electrons ki requirement hai. So that means each nitrogen, it will be sharing its 3 electrons in order to get 3 more electrons. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5. So ye ek sharing, ye dusri sharing aur ye teesri sharing. Okay, so corresponding we will be getting n triple bond. So these are the examples of the single, double and triple covalent bond. Right? So in the same way, we can see how the different molecules should be formed. Like if we take the example of CH4, हम methane की example लेते हैं simply. Okay, अब आपको क्या लगता है कि जो methane molecule है वो कैसा बना होगा? How the methane molecule will be formed?
See here we are having the carbon, that is the central atom. तो हम उसको center में लिखते हैं. Carbon की configuration हो जाती है 2-4. The configuration of carbon is 2-4. That means it is having 4 valence electrons. So let's draw these 4 valence electrons like this. And there are constantly 4 hydrogen atoms. So these are the electrons of the 4 hydrogen atoms. Okay. So here the sharing of electrons, it takes place. And consequently, we will be getting a structure like this. तो हमारे पास कुछ ऐसा structure आएगा. Now see, if the octet of all of them is complete, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yes, the octet of carbon is complete. And similarly, the duplet of hydrogens is complete. Hydrogen, both all the hydrogens, they are having the 2 electrons in their valence shell. In the similar way, you can imagine the structure of ammonia. Where nitrogen, it needs 3 electrons for the sharing. Okay, तो वो 3 electrons हैं, उसको कौन देंगे? Hydrogens देंगे. Okay, so this is all about the single, double and triple covalent bond and how the bond formation is there. Okay, the very common term that we have already used is valency or covalency. आपने ये 9th में भी पढ़ी हुई है. What do you mean by valency or covalency? So covalency is the term that is used whenever there is the gaining or losing of the electron. That how many electrons they are actually given by the atoms for the bond formation. Okay, valency, the number of electrons lost or gained during the chemical combination. Okay, so in the same way here, the valency is the number of electrons contributed. The number of electrons contributed by the atom. Okay, तो एक एटम ने कितने इलेक्ट्रॉन जो है वो कॉन्ट्रीब्यूट किए हैं या शेयरिंग के लिए कॉन्ट्रीब्यूट किए हैं. Okay, so that is called as covalency. जैसे आप हाइड्रोजन की बात करो, हाइड्रोजन H2 मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन की कोवेलेंसी क्या रही होगी? 1, बिकॉज इट हैज गिवन ओनली 1 इलेक्ट्रॉन. ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के लिए कोवेलेंसी 2 रही होगी, क्योंकि एक एक ऑक्सीजन ने 2-2 इलेक्ट्रॉन दिए हैं. नाइट्रोजन में ये कोवेलेंसी 3 होगी होगी, क्योंकि एक एक नाइट्रोजन ने 3-3 इलेक्ट्रॉन जो है वो आगे कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए दिए. ओके, सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ कोवेलेंसी. नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज, since we are talking about the carbon and its compounds, okay, why we are not taking any other element instead of carbon? क्यों हम carbon को देख रहे हैं? Carbon की इतनी properties क्यों study कर रहे हैं? ऐसी क्या चीज है carbon में? Carbon की ऐसी क्या property है जो उसको unique बना रही है कि वो इतने ज्यादा compound formation जो है वो कर रहा है? Okay, so here we will be discussing the unique nature of the carbon. कि कार्बन की ऐसी क्या नेचर है जिसके कारण, ओके, भूमिका कोवेलेंसी मतलब द कंसेप्ट वेलेंसी आप पढ़ के आए हो 9th में भी. सो वेलेंसी एंड कोवेलेंसी टॉपिक इज सेम. यहाँ पर हम कोवेलेंसी क्या कह रहे हैं कि किसी भी एटम ने कितने इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो शेयरिंग के लिए दिए हैं, दैट इज कोवेलेंसी. जब आप नॉर्मल वेलेंसी का कंसेप्ट पढ़ते हो फॉर द आयनिक कंपाउंड, उसमें आप कहते हो कि किसी भी एटम ने कितने इलेक्ट्रॉन्स लूज या गेन किए हैं. ओके, दैट इज वेलेंसी. सो फॉर द कोवेलेंट कंपाउंड्स वी विल बी यूजिंग द टर्म कोवेलेंसी, कि एक एटम ने कितने एलिमेंट्स, एक एटम ने कितने इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो आगे शेयरिंग के लिए दिए हैं. ओके, सो दैट इज कोवेलेंसी. Now the property by which the carbon it becomes unique and form different compounds. Yes, Samiksha, that is right. So, सबसे पहले property आती है catenation. The second nature is tetravalency. Okay, so these are the properties that make carbon very unique.
The first one is tetravalency. Now, since I have told you the concept of valency, कि कार्बन के पास या अगर आप नॉर्मल किसी भी एलिमेंट को देखो तो वो कितने इलेक्ट्रॉन जो हैं या राइट वो दे सकता है या शेयरिंग के लिए कॉन्ट्रीब्यूट कर सकता है. सो इफ यू लुक एट द डिफरेंट एलिमेंट्स, अगर हम डिफरेंट एलिमेंट्स लिखें, जैसे हाइड्रोजन है, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन, अगर आप सबकी वैलेंसी देखो, लिथियम की वैलेंसी कितनी है? कॉन्फिगरेशन 2-1, यानी कि ये एक इलेक्ट्रॉन दे सकता है, तो मैक्सिमम वैलेंसी जो इसकी बनती है डेट इज 1. ओके, कैन यू सी द मैक्सिमम वैलेंसी इज देयर फॉर ओनली द कार्बन एटम. एक कार्बन ही ऐसा है, एक कार्बन एलिमेंट ही ऐसा है जो मैक्सिमम 4 तक वैलेंसी शो कर सकता है. ओके, नाउ यू विल बी आस्किंग कि मैम जैसे यहाँ पर कार्बन की वैलेंसी 4 है, इन द सिमिलर वे जो आपका सिलिकॉन आता है, राइट, इन द सिमिलर वे जो सिलिकॉन है हम उसकी भी तो कोवैलेंसी 4 लिखते हैं, देन व्हाई वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द सिलिकॉन हियर एज अ यूनिक एलिमेंट, ओनली कार्बन एज अ यूनिक एलिमेंट. And that is due to its small size. Carbon और silicon में अगर आप देखो कि carbon का जो size है that is small. Silicon का जो size है that is large. Okay? छोटा size है, इसका मतलब क्या है कि उसका nucleus जो है वो अपने उन चार electrons को totally bind करके रखता है, hold करके रखता है. अगर hold ज्यादा है किसी चीज पे तो वो चीज stable रहती है. So that's why the compounds that will be formed by the carbon, they will be more stable as compared to the compounds that are formed by the silicon. Okay, so the question is that why carbon is more stable, not silicon, though they both are having the same valency. But here the question is regarding their size. The size of the carbon is small, the hold of the nucleus for these four electrons. Chota size hai, nucleus jo hai wo easily, ek chote se यू कैन से स्पेस में सारा कुछ है, तो होल्ड जो है उन इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करने की जो कैपेसिटी है न्यूक्लियस की वो ज्यादा है, इसीलिए जो कंपाउंड्स बनते हैं वो ज्यादा स्टेबल बनते हैं. ओके, द फर्स्ट कंसेप्ट इज टेट्रावेलेंसी. टेट्रा मीन्स 4, दैट मीन्स इट कैन शो अ मैक्सिमम वैलेंसी ऑफ 4 दैट इज नॉट शोन बाय एनी ऑफ द अदर एलिमेंट इन द ग्रुप. ओके, तो यहाँ पर जब आप डिफरेंट एलिमेंट्स को देख रहे हो तो इसमें से कोई भी और ऐसा एलिमेंट नहीं है जो मैक्सिमम 4 तक वैलेंसी आपको शो करे. द फर्स्ट थिंग इज दिस टेट्रावेलेंसी. द सेकंड थिंग एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, द सेकंड थिंग दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इज कैटिनेशन. कैटिनेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी. This is also known as a self-linking property. यानी कि कार्बन कार्बन की ऐसी प्रॉपर्टी है कि वो अपने सेम सेम एटम्स के साथ, सेम सेम एलिमेंट्स के साथ क्या कर जाते हैं, कंबाइन कर जाते हैं. यानी कि कार्बन कार्बन जो है वो एक दूसरे के साथ कंबाइन करने की जो प्रॉपर्टी है वो रखते हैं. सेल्फ लिंकिंग, सेल्फ मीन्स सेम सेम कार्बन के साथ कंबाइन करने की प्रॉपर्टी रखते हैं. एंड दिस सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन एटम्स टू कंबाइन विद द सेम एलिमेंट्स ऑफ इटसेल्फ, दिस इज नोन एज कैटिनेशन. इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, वी कॉल दिस प्रॉपर्टी एज कैटिनेशन प्रॉपर्टी. इज दिस क्लियर बेटा? So that is the self-linking property of forming bonds with the other atoms of the carbon. दूसरे जो कार्बन के एटम्स हैं उनके साथ ये क्या करते हैं, बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं. अगर आप सिंपली कहो तो कार्बन कार्बन जो है वो एक दूसरे के साथ डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स जो है वो फॉर्म कर सकते हैं. ओके, इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहते हैं, कैटिनेशन कहते हैं. ओके, और लाइक आई हैव टोल्ड यू दैट कार्बन दे आर वेरी यूनिक, अलग हैं. अगर कोई और शो करता है तो वो उतनी ज्यादा स्टेबिलिटी नहीं रखते हैं. यहां पर कैटिनेशन में
इनके जो बॉन्ड्स बनते हैं दे आर मोर स्टेबल एज कंपेयर टू द बॉन्ड्स फॉर्म्ड बाय द अदर, सो दैट्स व्हाई दे गो फॉर द कैटिनेशन प्रॉपर्टी. ओके, स्ट्रॉन्ग कार्बन कार्बन बॉन्ड्स आते हैं हमारे पास जो इजिली ब्रेक नहीं हो सकते हैं. ओके, सो सी बेटा, एज आई टोल्ड यू दैट वी हैव टू सी द एक्सटेंट ऑफ बॉन्डिंग. अंशिका, द एक्सटेंट ऑफ बॉन्डिंग इज वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग फॉर द सिंगल डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड. ओके, द क्वाड्रेपल बॉन्ड, द फोर्थ बॉन्ड यू आर टॉकिंग अबाउट, दैट विल नॉट बी एज मच स्टेबल, क्योंकि जब न्यूक्लियस के साथ इतने सारे इलेक्ट्रॉन, एक तो साइज छोटा है, देखो उसका कार्बन का साइज छोटा है, जब आप और ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स लाते जाओगे तो वो न्यूक्लियस की जो होल्ड करने की पावर है वो कम हो जाती है. ठीक है, पहले उसने दो को स्टेबल करना है, चार को स्टेबल करना है, कॉन्सिक्वेंटली ओके व्हेन यू आर इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स, आठ एलिमेंट्स, आठ इलेक्ट्रॉन्स को उसको होल्ड करने की जो उसकी छोटे से साइज में होल्ड करने की टेंडेंसी है वो कम हो जाती है. ओके, सो द क्वाड्रेपल बॉन्ड दैट यू आर टॉकिंग अबाउट विल बी लीस्ट स्टेबल देन द सिंगल डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड. तो स्टेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से वो बॉन्ड्स जो है वो नहीं बनते हैं. ओके, राइट अंशिका. नाउ डिपेंडिंग ऑन देयर लिंकिंग प्रॉपर्टी, कि वो कैसे लिंक करते हैं एक दूसरे के साथ, सो वी आर हैविंग द स्ट्रेट चेन. हमारे पास स्ट्रेट चेन बनती है, ब्रांच्ड चेन्स बनती हैं, साइक्लिक या रिंग स्ट्रक्चर्स आते हैं. वी आर हैविंग साइक्लिक और रिंग स्ट्रक्चर्स. अभी देखो, स्ट्रेट चेन सीधी चेन है, स्ट्रेट चेन में क्या करेंगे हम, ऐसे हम बना देंगे. दिस इज द स्ट्रेट चेन, एक स्ट्रेट लाइन की चेन होगी बस. ओके, ब्रांच्ड, आपने ट्रीज की ब्रांचिंग देखी है कैसी होती है, ये मेन ट्री हो जाता है, यहाँ पर ब्रांचिंग आ गई, यहाँ पर आ गई, यहाँ पर हो गई, यहाँ पर हो गई, लाइक दिस, ऐसे ही होती है ना ट्रीज की ब्रांचिंग. एक ट्री है उसकी ब्रांचिंग होती है. तो इन द सेम वे हमने भी क्या करना है, हमने एक स्ट्रेट चेन लेनी है कार्बन की और उसमें क्या कर देनी है, ब्रांचिंग कर देनी. ओके, सो लाइक दिस, ये कार्बन, इसके बाद दिस इज द सेकेंड कार्बन, और यहां पर मैंने क्या कर दी, उसकी ब्रांचिंग कर दी. यहां पर कोई और कार्बन लिखेंगे हम, राइट. सपोज वन टू थ्री फोर, इन पांच कार्बन को मैं ऐसे लिख सकती हूं, कैन आई राइट द स्ट्रक्चर लाइक दिस. सपोज छह कर लेते हैं, क्या मैं ऐसे लिख सकती हूँ उन छह को, पहले वो एक सीधी लाइन में थे, नाउ आई हैव डन द ब्रांचिंग, जहां पर मैंने दो जो हैं वो ऐसे ब्रांच्ड स्ट्रक्चर कर दिए, नॉर्मल चेन के साथ एक ब्रांच लगा दी है. नेक्स्ट इज द साइक्लिक, साइक्लिक या रिंग स्ट्रक्चर्स आते हैं आपके पास, और जो साइक्लिक स्ट्रक्चर्स हैं वो थर्ड से स्टार्ट होते हैं. देखो ट्राइंगल, कितने कार्बन, एक दो तीन, ये तीनों कार्बन है. फोर स्क्वायर, एक कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, ठीक है. इसके बाद आप पांच वाला स्ट्रक्चर बनाते हो, एक दो तीन चार पांच. छह वाला स्ट्रक्चर बनाओगे तो छह वाला कुछ ऐसा दिखेगा आपको, ऊपर बना देती हूँ मैं, थोड़ा ऊपर बना देती हूँ, ठीक है, दैट विल बी विजिबल टू यू. इधर देखो, सी वन टू थ्री फोर फाइव एंड सिक्स, ठीक है. सो दीज टाइप्स ऑफ द स्ट्रक्चर्स दैट आर एक्चुअली क्लोज्ड, खुले नहीं है, बंद है, ओपन है ना, सॉरी क्लोज्ड है ना ये. ओके, ये ट्राइंगल है, ये स्क्वायर है आपका. ओके, दिस इज द फाइव फॉर्म, फाइव कार्बन वाली है, पेंटेन है इसको कहते हैं हम. ओके, दैट इज हेक्सेन. तो ऐसे जो साइक्लिक स्ट्रक्चर्स हैं जो लूज नहीं है, दैट आर एक्चुअली क्लोज्ड.
Okay, so they are known as cyclic or ring structures. They are called as cyclic or ring structures. Closed है, ring है, cyclic है, कुछ भी आप कह सकते हैं. Okay? So these two properties we have discussed, catenation or tetravalency. और क्या ऐसी चीज है जो कार्बन को यूनिक बनाती है? Its tendency to form multiple bonds. Like I told you, कि कार्बन जो हैं, they can maximum form triple bond and they are very very stable. ठीक है, जो डबल और ट्रिपल बॉन्ड ये कार्बन बनाते हैं, कॉरस्पॉन्डिंग जो उनके कंपाउंड्स आते हैं, दे आर वेरी वेरी स्टेबल. ओके, सो दिस प्रॉपर्टी ऑफ कार्बन टू फॉर्म द डबल एंड द ट्रिपल बॉन्ड. मल्टीपल बॉन्ड्स कौन से होते हैं? डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड, दे आर नोन एज द मल्टीपल बॉन्ड. ओके, साइज छोटा है, मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहा है, तो स्टेबिलिटी जो है इन कंपाउंड्स की बहुत ज्यादा होती है. दे कम दीज कंपाउंड्स ऑफ द कार्बन्स विद डबल एंड ट्रिपल बॉन्ड, दे आर वेरी वेरी स्टेबल. ओके, सो छोटा साइज होने के कारण ये इजीली बना लेता है डबल और ट्रिपल बॉन्ड. सो कॉरेस्पॉन्डिंग द बॉन्ड्स दैट आर फॉर्म्ड बाय द मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन, द कंपाउंड्स. ओके, द कंपाउंड्स दैट आर फॉर्म्ड by the multiple bond formation, they are the saturated or unsaturated compounds हैं. Okay, और in general हम इनको क्या देते हैं? Hydrocarbons. So this is our next topic. What do you mean by hydrocarbons? This is our next topic. What do you mean by hydrocarbons? Okay, so in the beginning of this chapter also, I have told you that what do you mean by hydro and carbons. So these are the compounds of hydrogen and oxygen. So these are the compounds of hydrogen and carbon, not oxygen, hydrogen and carbon. Okay, so such compounds of hydrogen and carbon, they are known as hydrocarbons. They are the organic compounds. So जब भी हम बात करेंगे organic की, हम आपको कई बार कह देते हैं these are the organic compounds. That means here we are talking in specific about the carbon. कार्बन की हाइड्रोजन के साथ बॉन्डिंग करके जो कंपाउंड्स बनते हैं उनको हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी कह देते हैं. ओके, राइट, वी स्टार्ट फ्रॉम द वेरी सिंपलेस्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड, उसके बाद हम जो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं वो डिराइव कर सकते हैं. ओके, जैसे हमारे पास 1 to 10 काउंटिंग है, वी आर हैविंग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. दिस इज द सिंपल काउंटिंग. अब जब मैं 1, 1 लिख दूंगी, 1 के साथ एक 1 और ऐड कर दिया, तो आप उसको 11 कह देते हो. तो यानी कि जो नेक्स्ट काउंटिंग है आप वो फर्स्ट 10 काउंटिंग से डिराइव कर रहे हो. ऐसे ही है ना, 10 के बाद आप 11 कैसे लिख रहे हो? मैं 1, 1 को रिपीट कर रही हूँ. 12 कैसे लिख रहे हो? 1, 2 को रिपीट कर रहे हैं. सो इन द सेम वे वी आर हैविंग सम ऑफ द ऑर्गेनिक कंपाउंड एज अ सिंपलेस्ट कंपाउंड. तो हमारे पास भी सिंपलेस्ट कंपाउंड्स होते हैं, उन सिंपलेस्ट कंपाउंड से हम आगे के आगे हायर कंपाउंड्स जो हैं वो डिराइव कर सकते हैं इजीली. ओके, नाउ दीज हाइड्रोकार्बन्स, इनका ओरिजिन क्या है, हम इनको कहाँ से डिराइव करते हैं? देयर ओरिजिन इज पेट्रोलियम ओरिजिन. तो जब हम पेट्रोलियम्स की रिफाइनिंग करते हैं, ओके, द रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोलियम्स, वी डिराइव दीज हाइड्रोकार्बन्स फ्रॉम देयर. So they are having petroleum origin. Now these hydrocarbons, the compounds of carbon and oxygen, they are also known as saturated compounds.
हम इनको सैचुरेटेड कंपाउंड्स भी कहते हैं एंड द सेकेंड कैटेगरी इज द अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स. द सेकेंड कैटेगरी इज अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स. ये हाइड्रोकार्बन जो है वो दो आगे सब पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड्स हैं और अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स हैं. ओके, इफ वी टॉक अबाउट द सैचुरेटेड कंपाउंड्स, सैचुरेटेड कंपाउंड्स यहाँ पर सारे ऐसे कंपाउंड्स आ जाएंगे जिनमें कार्बन कार्बन के साथ क्या होता है, सिंगल बॉन्ड है. हेयर वी विल बी कंसिडरिंग ऑल द कंपाउंड्स इन विच द कार्बन कार्बन एटम्स दे आर बियरिंग विच बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड. तो वो कौन से कंपाउंड्स हो जाते हैं, सैचुरेटेड. एंड इफ द बॉन्ड इज ट्रिपल और डबल, इफ द बॉन्ड इज ट्रिपल और डबल, वो सारे कंपाउंड्स कौन से हो जाते हैं, अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स हो जाते हैं. ओके कविश, हाइड्रोकार्बन्स, हाइड्रोकार्बन्स दे आर द कंपाउंड्स ऑफ हाइड्रोजन एंड कार्बन. तो हाइड्रोजन और कार्बन के जो कंपाउंड्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं. ओके और ये हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो दो तरह के हैं जिनमें हम कार्बन और हाइड्रोजन के जो बॉन्ड्स हैं वो देखते हैं, दे आर सैचुरेटेड एंड दे आर अनसैचुरेटेड. सैचुरेटेड में कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड्स आते हैं, वो सारे सैचुरेटेड कंपाउंड हो जाएंगे. द अनसैचुरेटेड कंपाउंड्स जिसमें आप कार्बन कार्बन के बीच में डबल और ट्रिपल बॉन्ड्स लिखोगे वो सारे जो हैं वो आपके कौन से हो जाएंगे, अनसैचुरेटेड कंपाउंड हो जाएंगे. ओके okay?